कार्यक्रम के केंद्र बिंदु बड़े भाई भूरा पहलवान जी, उपस्थित समस्त आदरणीय जन, नौजवान दोस्तों, जैसा कि आज लोकतंत्र का महान पर्व हम सब इतनी धूमधाम के साथ मना रहे हैं, इस लोकतंत्र को अक्षुण्ण रखने के लिए हम उन शहीदों की जय मना रहे हैं। उन शहीदों के साथ साथ इस महामारी में मैं उन कोरोना के से लड़ने के लिए जो डॉक्टर दिन रात अपनी जान दे रहे हैं, अपने परिवार से दूर रहकर हॉस्पिटलों में अपने बीवी बच्चों से दूर रह रहे हैं, वो हमें जिंदा रख रहे हैं, हमारी समाज को जिंदा रख रहे हैं। मैं उनको भी एक बार नमन करता हूं। मैं आप सबसे निवेदन करता हूं, एक बार उनके लिए दोनों हाथ खोलकर तालियां बजाएं और उनको नमन करें। वैसे आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जी भी लाल किले से दहाड़ रहे होंगे, अपनी बात रख रहे होंगे, सभी अलग अलग पार्टियों के लोग भी अपनी पार्टी मुख्यालयों से अपनी बात रखेंगे, लेकिन मैं आप सबसे कह देना चाहता हूं, इस देश को बचाना है, इस हिंदुस्तान को बचाना है, इस लोकतंत्र को बचाना है, तो अपने अपनी जो जिम्मेवारी है, जो खुलकर बोलना है, चाहे वो किसी पार्टी के खिलाफ बोलना पड़े, चाहे किसी व्यक्ति के खिलाफ बोलना पड़े, लेकिन जब लोकतंत्र को बचाना है तो अपनी आवाज जरूर बुलंद करें। हिंदुस्तान में कई दफा, चाहे वो जेपी आंदोलन हो, अन्ना आंदोलन हो, उससे भी तमाम पहले आंदोलन है, चाहे वो स्वतंत्रता का आंदोलन हो। मैं कल कहीं पढ़ भी रहा था, हाँ बीच में बात ध्यान आ गई, आज ही के दिन हिटलर की उपस्थिति में मेरे हिंदुस्तान के वीर जवानों ने, मेरे हिंदुस्तान के उन वीर खिलाड़ियों ने आज ही के दिन जर्मनी को हिटलर के सामने हॉकी में वर्ल्ड कप में हराया था, आज ही के दिन हराया था। मैं उनको भी नमन करता हूं। ऐसे हिंदुस्तान की इतनी बड़ी सशक्त खिलाड़ी, उनकी खिलाड़ियों की सेना, और वो भी विश्व के सबसे बड़े तानाशाह के सामने उनको हराया। मैं उन मेजर ध्यानचंद को मैं नमन करता हूं, उनको प्रणाम करता हूं। फिर उसके इसी कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं एक बात और कहूंगा कि ये लोकतंत्र है, अपनी बात बोलने का, अपनी बात कहने का हर व्यक्ति को अधिकार होता है। और अधिकार यही नहीं होता कि हम गलत के साथ खड़े हों, अधिकार हमें ये है कि हम जो सत्य है, सत्य को बोलें, अपनी बात रखें, और जो गरीब है, मजदूर है, किसान है, पिछड़ा है, दलित है, कोई भी हो जो इस समाज से अलग तरीके से वंचित हो किसी भी क्षेत्र में, हम उसके साथ अपनी आवाज उठाएं और उसके साथ कंधे से कंधे मिलाकर खड़े हों। आज वर्तमान स्थिति में कोई व्यक्ति किसी पार्टी विशेष के खिलाफ या किसी धर्म विशेष के खिलाफ अगर बोलते तो क्या हो रहा है आप सब समझते हैं। सोशल मीडिया पे एक मुहिम चलाई जा रही है विशेष व्यक्तियों के, जो फलानी पार्टी के खिलाफ होगा वो देशद्रोही, और जो फलानी पार्टी के सपोर्ट में होगा वो बहुत बड़ा महान व्यक्ति। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ, ये हमारा ऊंचा गांव है, ऊंचा गांव ने बड़े बड़े लोगों के दांत खट्टे किए हैं। राजनीति में भी करें, जो लोग सहिंसा बनते थे, ऊंचा गांव ने उनको चुनाव हराया है। आप सबसे मेरा निवेदन है कि एक बार पुनः अपनी उसी ऊर्जा को, अपनी उस बुजुर्गों की खोई हुई विरासत को, आप सब, मेरा यहाँ उपस्थित बुजुर्गों से भी निवेदन है कि उसको पुनः अपने नौजवान, मेरे जो नौजवान भाई हैं, उनको उस ऊर्जा को उनके अंदर संचारित करें और उनको मार्गदर्शन करें कि हमारी विरासत जो थी, उस कोई विरासत को हम कैसे आगे बढ़ाएं, कैसे पाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। छोटू चाबी कहाँ है? धन्यवाद।